यूके हुकूमत की तरफ से ब्रिटिश सिटीज़नशिप के हवाले से एक बड़ी और अच्छी खबर जारी हुई है। इसी के अलावा दूसरी अहम खबर को शामिल करेंगे जो कि यूके में एमरजेंसी नाफिज स्कूलों को भी बंद करने का इम्कान। तो इन दोनों खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो मैं हूं आपकी मेज़बान आयशा। उम्मीद करती हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। टाइम को वेस्ट किए बगैर बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट्स की जानिब। तो आज की पहली खबर को शामिल करेंगे जो कि अब ब्रिटिश पासपोर्ट मिलेगा 1 साल में। जी हाँ, गुड न्यूज़, जिसमें ये बताया जा रहा है कि ऐसे लोग जो यूके में मौजूद हैं और उनके पास सेटलमेंट या फिर प्री सेटलमेंट स्टेटस मौजूद है और उनके बीवी बच्चे भी हैं, तो अब इन अफराद को यूके में जल्द ही ब्रिटिश सिटीज़नशिप दे दी जाएगी। तो ये एक यूके हुकूमत की तरफ से बड़ा फैसला सामने आया है। दूसरी जानिब ये भी कहा गया है कि यूके की तरफ से ऐसे लोग जिनके बच्चे अगर यूके में पैदा नहीं भी हुए हैं, जो सेटलमेंट या फिर प्री सेटलमेंट स्टेटस पर यूके में रह रहे हैं, तो उनके बच्चों को भी ब्रिटिश सिटीज़नशिप दे दी जाएगी। इनके लिए भी कोई भी पाबंदी नहीं रखी गई है। इसलिए वाज़िया रहे कि दोनों पार्टनर में से किसी एक के पास ब्रिटिश सिटीज़नशिप होना ज़रूरी है। तो फिर इन बच्चों को भी यूके हुकूमत की तरफ से जल्द से जल्द यूके सिटीज़नशिप दे दी जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ जारी हुई है सेटलमेंट और प्री सेटलमेंट स्टेटस लोगों के लिए। इसी के साथ दूसरी अहम खबर को शामिल करेंगे जो कि यूके में चीफ हेल्थ की तरफ से यूके हुकूमत को ख़बरदार किया गया है कि इस बार यूके में फ्लू की एक ख़तरनाक लहर जारी हो चुकी है, क्योंकि हॉस्पिटल्स में इस हवाले से आने वाले केसेस का दबाव बहुत ज़्यादा हो चुका है जितना कोरोना के टाइम पर था। इसलिए यूके हुकूमत की तरफ से अलर्ट को जारी किया गया है और NHS के सरबराह की तरफ से भी ख़बरदार किया गया है कि एमरजेंसी अपार्टमेंट में भी रिकॉर्ड पेशेंट आ सकते हैं। यूके हेल्थ एजेंसी के मुताबिक इस बार फ्लू के केसेस 5 हफ्ते पहले ही शुरू हो चुके हैं, जो कि बताया जाता है कि ये केसेस पहले की निस्बत 30% ज़्यादा हैं, जिसमें हेल्थ एजेंसी की तरफ से कहा गया है कि ये स्कूल जाने वाले बच्चों में बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से स्कूलों को बंद करने या होने का इम्कान मौजूद है, क्योंकि फ्लू के केसेस दिन ब दिन तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से यूके में एमरजेंसी नाफिज कर दी जाएगी आने वाले दिनों में। तो ये थी आज की अहम तरीन अपडेट्स जो आप लोगों के साथ शेयर की गई। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ लेटेस्ट अपडेट में। आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।